तो बीच में बालू आ गया है, इसीलिए अभी वहाँ नाव लगता है। पहले यहाँ आता था, देख सकते हैं। अभी वहाँ देखो वो कैसे जा रहा है। देखो नाव जा रहा है। बीच में बालू निकला है, इसी की वजह से। बालू में रुक गया, देखो भाई कितना ट्राई कर रहा है रुकने का, वेस्ट कितना कम है पानी। जाएंगे कीली उतरने देते हैं। चलो हम लोग भी उस पार चलते हैं। आई होप, दुआ करते हैं कि जैसे रुका था बीच में ऐसा ना रुके, बट देखते हैं होपफुली। रुक रुक आ रहा हूँ, रुक।
नहीं कर ओके नहीं रुका भाई